अनोखी दोस्ती की चमक। सुनहरी दोपहर में नन्हे अद्वैत को आम के घने पेड़ के नीचे कुछ दिखाई दिया। घास के बीच एक छोटी सी नीली चिड़िया बैठी थी जो हिल नहीं पा रही थी। अद्वैत उसे देखकर रुक गया और उसकी आंखें विस्मय से भर गईं। चिड़िया बहुत थकी हुई और उदास लग रही थी। उसके पंख थोड़े बिखरे हुए थे और वो कांप रही थी। अद्वैत ने मन ही मन उसका नाम छवि रखा, क्योंकि वो उसे आसमान की एक नन्ही परछाई जैसी दिखती थी। अद्वैत समझ गया कि चिड़िया को मदद की जरूरत है। वो तुरंत दौड़कर घर के अंदर गया और एक मिट्टी की छोटी कटोरी में साफ और शीतल जल लेकर आया। उसने कटोरी को बहुत ही सावधानी से जमीन पर रखा ताकि छवि डरे नहीं। अद्वैत ने छवि के पास बैठकर उसे धीमी और कोमल आवाज में बातें सुनाईं। धीरे धीरे छवि ने अपना डर छोड़ दिया और अपनी नन्ही चोंच से पानी की एक बूंद पी। अद्वैत के चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान आ गई। तभी अद्वैत की दादी करुणा हाथ में एक रेशमी दुपट्टा लिए वहां आईं। वो दुपट्टा शाम की हल्की धूप में चमक रहा था। उन्होंने अद्वैत के कंधे पर हाथ रखा और प्यार से चिड़िया की ओर देखा। करुणा ने बड़े ही कोमल हाथों से छवि को उठाया। उन्होंने एक पुरानी टोकरी में नरम घास और दुपट्टा बिछाकर छवि के लिए एक छोटा सा आरामदायक घोंसला तैयार किया। छवि अब वहां खुद को सुरक्षित महसूस कर रही थी। अगले कुछ दिनों तक अद्वैत रोज अपनी पसंदीदा कहानियों की किताब लेकर छवि के पास बैठ जाता। वो उसे बादलों की सैर और दूर देशों की कहानियां सुनाता और छवि ध्यान से उसकी बातें सुनती। अद्वैत की देखभाल और करुणा की ममता से छवि अब बेहतर महसूस करने लगी थी। उसने अपने नीले पंख फड़फड़ाए और मेज पर यहाँ वहाँ छोटी छोटी छलांगें लगाने लगीं। उसकी चहचहाहट से पूरा घर गूंज उठा। एक शाम जब आसमान नारंगी और गुलाबी रंगों से भर गया था, छवि ने अद्वैत की उंगली पर अपनी पकड़ ढीली की। उसने एक बार अद्वैत की ओर देखा और फिर ऊंचे आसमान की ओर अपनी पहली लंबी उड़ान भरी। अद्वैत ने देखा कि जहां छवि बैठी थी वहां अब एक चमकता हुआ नीला पत्थर पड़ा था। उसने उसे हाथ में उठाया। वो पत्थर बिल्कुल छवि के पंखों जैसा सुंदर था। अद्वैत समझ गया कि सच्ची दोस्ती हमेशा कोई न कोई जादुई याद छोड़ जाती है।